हेलो गाइस, क्या आपके घर में सर्दी की सीजन में किसी को कफ एंड कोल्ड का प्रॉब्लम है तो आप पेनफुल पॉइंट यहाँ पे ढूंढ सकते हो। आप अपने घर पे पेंसिल या झिमी की मदद से उस जगह पर ब्लैक कलर की एक मार्कर लेनी है और 3 डॉट वहीं पर बनाने हैं जहां मैं बना रही हूँ। फिर आप एक पेपर टेप और प्लास्टिक टेप लेकर इस जगह पर स्टार मैग्नेट दिखाया है वहां पर तीखा दाना, मेथी दाना या मूंग दाना लगाकर आप ओवरनाइट रख सकते हो। थैंक यू।